तो दोस्तों ये है चित्रकोट जलप्रपात। उस तरफ से हम आए। हमने जैसे आपको मैंने पिछले समय अभी पिछले वीडियो में लास्ट मैंने बताया था 2 घंटे पहले लगभग कि हम लोग निकल रहे हैं करंजी होके, और करंजी से हमको 1 घंटा पड़ गया आने में। शॉर्टकट था केसलूर से। यहाँ रेत वगैरह है। यहाँ से बारसूर अगर हम जाते हैं अभी तो पहुँच तो जाएंगे, देखना भी जाएगा, पर रिटर्न आते हैं हमको रात हो सकता है गाड़ी वगैरह के सब खेल। दौड़ो दौड़ो, स्टेप्स फॉलो करो, स्टेप्स दिया तो चौहक दी पार हो गल বসে যাস না, জিনিস না লাইট আমার প্রপার্টি तो ये जैसे देख रहे हैं आप जलप्रपात में अभी धार इंडिया का नाइग्रा फॉल बोला जाता है, सभी को आपको पता है। जलप्रपात में धार अभी अच्छा है, पर बारिश में एक्चुअली आते हैं लोग ज़्यादा। এখানে बोटिंग হয় দেখুন। বারসুরে শোনো না, বারসুরে বললেও যে একটা টেম্পল ক্যাম্পাসই আছে, আর 5টায় বন্ধ হয় না, চলে অনেকক্ষণ, কিন্তু সন্ধ্যে গাড়ি ওখানে তারা থাকছে না, অতটা না। ওটা একটাই টেম্পল কম্পাউন্ড, তিনটেই আছে, মানে তিনটে মন্দির আছে, মানে একটা ক্যাম্পাসের মধ্যে দেখে নেওয়া যাবে। বাসে কিন্তু আসতে যেতে রাত হয়ে যাবে। আরে আমি আর পারছি না, আমি একদিকে চালা হয়ে যাচ্ছি। তুমি বললে হঠাৎ করে, ওই জন্য আমার মাথায় খুব সময় বাঁচিয়ে এটাই এনজয় করি। সিরাজগড় থেকে তো অনেক দারুণ ভিউ, বেশি এখানে খোলা ভিউ। আর বেশি নিচে নেবো না, উপর থেকে দেখো, উপর থেকে আমরা তো জলের কাছে ওখানে ও লাগিয়ে দিচ্ছি। अरे उतना दूर काहे लिए जाना है, फेंसिंग लगा ना भाई, ऊपर से अच्छा व्यू आता है। तो दोस्तों ये ऊपर पर्वत श्रृंखला से होते हुए नीचे आना, और ये इसका वे है जाने का। एक मात्र नीचे भारी भारी चट्टान भरे हुए हैं, और यहाँ से बोटिंग का एकमात्र स्थान आगे तक बोटिंग करने के लिए। वैसे बोटिंग के लिए जगह बहुत कम है, ऊपर से बहुत बड़ा लग रहा है, नीचे से छोटा ही लग रहा है। हाँ, आगे उस तरफ नदी तक ले जाते होंगे तो अच्छी बात है। और चलते रहो। তোমার ভাজিয়া পাকড়ি আছে, এটা খেয়ে নিতে পারো, কিন্তু রাত্রিরে পৌঁছে হেভি খেতে পারো। ये है ऊपर जलप्रपात। अब मेरी मेमोरी में मोबाइल मेमोरी में कुछ भी नहीं बचा, इसीलिए इसी में ले लो।
यहाँ का। लोग नहाते हुए बोटिंग का आनंद वहाँ से करते हैं लोग निकल के। और वो जा रहे बोटिंग वाले लोग। थोड़ा क्लियर विजन दिखाता हूँ आपको। ये है जलप्रपात, बड़े बड़े थोड़ा छोटा इसमें देख लीजिए। थोड़ा हमें भी देख लीजिए वीडियो में। তাহলে তো এখন গাড়িতে বসেও তোমার অবস্থা টাইট হবে। আরে জলে আর পা রাখবি না, না না জলে পা রাখবে না। और ये गंदा मत मेरा पानी तो दोस्तों वो देख रहे हैं पहाड़ी पे ऊपर में लोग। हम आधे घंटे पहले वहाँ थे। वाटरफॉल, ब्लू स्काई, sun is going to set here and this is the way from where we are going to back, and we are very much tired now. It can be seen easily by my foot, by everybody's face, and now again I have to ride to near about 35 kilometers more, so little bit relaxing. And now again I have to going upward from this stairs, so this is somehow some coldest place. I mean, little bit less hotness it is there. And now we are going upward, and that is the view of Chitrakote waterfall. There are some tree shades. We are running out by our foot. You can see easily by our face that we are how much tired we are. Chitrakote, wait for many different types of medicinal trees are here. You can see that is the point of some, I think, government rest house or something. We cannot reach that far. We have to either move from our back side or from that way. From last we came only from that point we can go to that place. And now again we are going upward, and ये एक बड़ा पत्थर चट्टान का ये है ढांचा है। यहाँ थोड़ा रुक रुक के चलने में भलाई है। टुक जूता पड़े बार बार ढुको ना। अलग अलग टाइप के तरह के यहाँ पर कलीदार फूल पत्ते देख सकते हैं। ये केले का झाड़ है और ये थोड़ा सा छांव लेते हुए अब तो लगभग 15 मिनट में निकल ही जाना है। 3:45 बज रहे हैं, 5 बजे तक पहुँचना है। 5:30 तक अंधेरा होना शुरू हो जाता है। अच्छा 3:45 भी नहीं शायद, हाँ 3:45 ही हुआ है। खैर ये एरिया से निकलना पड़ेगा क्योंकि सनसेट होते होते अंधेरा हो जाता है, ठंड बढ़ जाती है हाईवे में। और आगे जाके बीच में एक दो जगह फास्ट फूड पॉइंट में रुकेंगे हाईवे में। और बताइएगा दोस्तों वीडियो देख के कैसा लगा, कैसा आना हुआ, ये सब मैं आपको विस्तारपूर्वक दूसरे वीडियोस में बताऊंगा। कितना बजट रखना है आपको 2 से 3 जन के लिए, डिपेंड हालांकि करता है कितने दिन का ट्रिप रखोगे, क्या क्या पॉइंट कवर करते हो। सिर्फ करते हैं कि
आसपास दंतेवाड़ा, बारसूर और भी सुकमा वगैरह करते हैं जंप, उस पर डिपेंड करता है। थकान भरी रहा है पर यहाँ नीचे नहीं उतर तक कि अच्छा सही व्यू नहीं मिलता हमें, इस कारण से आना हुआ। तो दोस्तों अभी मैं फिर मुखातिब होता हूँ आपसे हाईवे में कहीं पर, फिर मिलते हैं। बाय बाय। शाम का मनोहारी दृश्य, पीछे हमारे सूरज निकलने में अभी आधा 1 घंटा लगेगा अच्छी तरह से। और सामने जलप्रपात, ये रिजॉर्ट हम यहाँ रहते रहते चूक गए। अच्छा यहाँ से व्यू मिलता है रात भर, सुबह सुबह, और यहीं से प्रस्थान करते बारसूर और ये दंतेवाड़ा के लिए, वहाँ भी अच्छा समय देख के हम निकल सकते थे। कल हमें 1 घंटा पहले निकल के बारसूर, और वो बहुत जल्दी करना पड़ेगा दंतेवाड़ा, क्योंकि कल हमें वापस कोंडागांव तक पहुंचना है। हम जगदलपुर से वापस एक दिन में कर तो सकते आराम से 9 घंटे 10 घंटे, पर धमतरी यानी कि कांकेर क्रॉस होने के बाद काफ़ी अंधेरा हो जाने का चांस रहेगा। धमतरी तक तो श्योर होगा। और अपनपुर से जहाँ से हम आए थे वहाँ से हमें पूरा अंधेरे में जाना पड़ेगा। वो रास्ता तो बहुत अच्छा है पर सुनसान रहेगा, इसलिए हमें कल जगदलपुर ना रुकते हुए कोंडागांव पहुंचना है। और उसके लिए भी हमें यहाँ पहुंचने के लिए बारसूर और दंतेवाड़ा जल्दी निकलना पड़ेगा जगदलपुर से। तभी हम लगभग 150 किलोमीटर का जर्नी करके कोंडागांव रिटर्न 60 किलोमीटर, यानी टोटल कल 180 का जर्नी होने वाला है। हमारे प्रीवियस डे के मुकाबले आधा जर्नी कल होगा हमारा। फिर परसों कोंडागांव से 260 किलोमीटर रायपुर तक पड़ेगा। और अब मंदिर जाते पर चली, शिव जी तो हर जगह मौजूद है, शिवलिंग बड़ा सा शिव मंदिर का। और ये आई लव बस्तर का यहाँ पर स्टैचू सब वॉल पे खड़ा किया गया है। यहाँ भी है स्वच्छ बस्तर। लोग अपना प्रोफाइल पिक्चर बनाने के लिए, डीपी बनाने के लिए वहाँ पिक्चर लेने में बहुत उत्सुक नज़र आते हैं। यहाँ पर ये विश्राम गृह है, इंद्रावती विश्राम गृह चित्रकोट। ये 5 वे से हम वापस जाते हुए श्री राम वन गमन मार्ग शिव मंदिर का, शिव मंदिर का दर्शन करते हुए। हमने दर्शन नहीं किए, तो चप्पल उतारना होगा, लगाना। थोड़ा सा हाट बाजार देख लेते हैं। Go. तो लंबा मंदिर इच्छा माने ट्यूबर सेटिंग्स करते पारा जाए दुई साइड दिए छोट साइजर ट्यूब्स आछे ना जावा जाए किंतु तो कोথাও ফাটাফুটির চান্স থাকতে পারে তো থাকবে যখন ঘুমাতে আরম্ভ করে টুকটুক তো চাপ দিয়ে দেয় আর
তোমার কাছে থাকা মানে তোমাকে ব্যাগও থাকবে হাতে, আর আমি নিয়ে তো অবভিয়াসলি চালাতে পারবো না। তো জান্নাত ভুইয়াকে জিজ্ঞেস করতো, ওনারই না এরকম বোট, আমরা কলা গাছের ইয়ের বানাই না বোট, তো এদের বোট বা দেওয়ালে লাগছে। হ্যাঁ বাস